जहां जिसका। हेलो गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। और आज हम अपन करने जा रहे हैं ओप्पो A12 का अनबॉक्सिंग। जी हाँ दोस्तों, अपने एक मोबाइल मंगाया है ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से, उसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। ओप्पो A12 देखते हैं दोस्तों अंदर क्या निकलता है, कैसा आता है कैसा नहीं है। ये देखिए और दोस्तों, ओप्पो A12 64 GB रैम है, सॉरी 4 GB रैम 64 GB मेमोरी है। देखते हैं गाइस अंदर से। ये देखिए ओप्पो A12। दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान दबा दीजिए, ताकि आपके पास नया वीडियो जल्दी से जल्दी पहुंच सके। बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। देखिए गाइस, ये कवर आता है इसमें। ये मोबाइल है, ये चार्जिंग एनेबल है। ये कुछ है, छोड़ो इसको। देखते दोस्तों अंदर मोबाइल खोल रहे हैं, कैसा है चलता है, कैसा परफॉर्मेंस है इसका, देखेंगे। चार्जिंग केबल ओप्पो का है। इसके ऊपर ग्लास भी आता है, जो कंपनी का होता है, बहुत मजबूत होता है। जैसे देखिए, चलो ओपन करते हैं। ये कवर है इसका, डब्बा है। चार्जिंग केबल, चलो गाइस मोबाइल स्टार्ट हो चुका है। इसका सेटिंग कर लेते हैं। क्या क्या मांगता है, नया मोबाइल लेके आओ तो ऐसे नोटिफिकेशन मांगता ही है, परमिशन देना पड़ता है इसको। गाइस लाइक तो कर दिया करो, लाइक कीजिए गाइस और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि नया वीडियो कोई भी डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो स्टार्ट हो चुका है मोबाइल, परफॉर्मेंस अच्छा है उसका। कैमरा देख लेते हैं, कैमरा भी अच्छा है। तो चलो गाइस, आज का वीडियो यही ख़त्म करते हैं। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों।